आपने करना यह है कि पैन चूल्हे पर रखें और 1 गिलास पानी इसमें डाल दें। आंच आपने दरमियानी रखनी है, यानी हल्की से थोड़ी तेज, और 1 चम्मच इसमें मेथी दाना डालें। जो मेथरा होता है मोटे वाला वो आपने लेना है, बारीक नहीं लेना। किसी भी पंसार या हकीम की शॉप से मिल जाएगा। मिक्स करें इसको और फिर इसे पकने दें। ये देखें मेथी दाने के ख्वास पानी में शामिल हो रहे हैं। पानी का कलर भी चेंज हो गया है, बहुत प्यारा कलर हो गया है। जब पानी आधा कप रह जाए तो चूल्हा बंद कर दें और मेथी दाने के ख्वास से भरपूर ये कहवा छान कर कप में निकाल लें। ये देखें कहवा छान कर मैंने कप में निकाल लिया है। फिर आधा चम्मच इसमें शहद डाल दें। अगर आप इन दोनों नुस्खों में खालिस शहद इस्तेमाल करें तो आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। मिक्स करें और ये हमारा दूसरा नुस्खा भी तैयार है। आप ये आधा कप कहवा दिन में किसी भी वक्त पी लें। सिर्फ कुछ बार के इस्तेमाल से ही नज़ला, जुकाम, सीने की तकलीफ और बलगम इंशाअल्लाह ताला खत्म हो जाए।